सभेमध्ये जाऊ विरोधी पक्ष नेते विजय वडेटीवर बोलतायत राज्यामध्ये निवडणूक जिंकायच्या आहेत का हा खरा प्रश्न पडतो आहे अशा प्रकारचे बिल या ठिकाणी आम्हाला दिसतोय याच्यावर सविस्तर चर्चा होईल त्यावेळेस आम्ही आमचं म्हणणं मांडणार नाही राणे साहेबांनी जे काही म्हटलं असतील ते खरं म्हणजे मोठे नेते आहेत ते त्यांनी ज्यावेळेस पक्ष सोडला त्यावेळेस मी त्यांच्या सोबत गेलो नाही त्या रागापोटी कदाचित त्यांचं हे स्टेटमेंट असावं असं मला वाटतं त्यापेक्षा मला अधिक बोलायची गरज नाही देखील सेंट्रल गव्हर्नमेंटने यू ए पी के अंतर्गत जो कुछ खानून में किया था। कानून मी प्रावधान केून बदलाव किया नया कानून स्थापित था तो राज्य में ऐसी तरह के वो सेंट्रल का भी कानून होने के बाद राज्य स्टेट के अंदर में ऐसे कानून में बदलाव की जरूरत नहीं थी स्टेट को कानून करने की जरूरत नहीं थी फिर भी अर्बन नक्सल के नाम पर नक्सलवादी के नाम पर नक्सलवादी अर्बन नक्सल का नाम सामने करके महाराष्ट्र के जनता को विरोधियों को अपोजिशन को डराना चाहती है सरकार और दहशत करके वो चुनाव जो है पार्लियामेंट का वो चुनाव में महाराष्ट्र की जनता ने इनको आसमान बताया ऐसे स्थिति में एक विरोधियों का अपोजिशन का आवाज दबाकर ये चुनाव जीतना चाहते ये बिल में जो प्रावधान किया गया है वो एक बदला ले सकते किसी से भी ऐसी स्थिति है व्हाट्सएप में अगर कुछ पोस्ट आई तो भी आप तीन साल तीन साल के लिए अंदर जाओगे आपकी कोई संस्था का एक कोई सदस्य भी बात करता है तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी अगर सरकार के खिलाफ में बात करोगे तो भी बात होगी सरकार की व्यवस्था के खिलाफ में आप स्टेटमेंट करोगे तो भी आपको तीन साल अंदर जाना पड़ेगा ये जो तैयारी दिखती है ये राज्य को तानाशाही से आगे बढ़ाने की दिखती है और जो सरकार की व्यवस्था के खिलाफ खड़ा होगा उसको हम दबाएंगे उसका आवाज दबाने का काम उसको जेल में डालने का प्रावधान इस बिल में नजर आता है तो हम तो विरोध इस बिल का करेंगे परंतु ये बिल सरकार पीछे ले ये भी मांग तो तो कर रही नहीं आज शाम को मीटिंग लेने की बात हुई है बी की और उस बी के मीटिंग में बिजनेस एडवाइजरी कमेटी जो है उसमें इस बारे में चर्चा करेगी या पूजा खेडकरांच्या संदर्भात जे काही मीडियामध्ये सोशल मीडियामध्ये वृत्तपत्रामध्ये त्यांनी केलेली जी काही कृत्य आहेत म्हणजे त्यांच्या अधिकाराच्या संदर्भात ते आय एस अधिकाराला अशोभनीय आहेत हे आता स्पष्ट आहे आणि त्यांनी ज्या पद्धतीनं क्रिमिनियरचा वापर केला वडील चाळीस कोटीचे चा मालक आहेत आणि ते क्रिमिनियरमध्ये बसून त्यांनी ते पद लाटलं आणि त्याचा फायदा घेतला कधी ते ब्लाइंड म्हणून कधी ते कानाला ऐकूच येत नाही म्हणून हे सर्टिफिकेट वगैरे जोडल्या गेल्या आहेत आणि त्यांनी ते बनावट सर्टिफिकेट घेतल्याची माहिती समोर येत आहे या प्रकरणाची सर्व उच्चस्तरीय चौकशी करावी अशी सर्व स्तरावरून मागणी आहे हम ही सुधा तीच मांगनी करता हूँ नहीं पूजा खेड़कर खेड़ जो यूपीएससी पास आउट हुई है और प्रोबेशन पे काम करती थी पुणे में इसके बारे में सोशल मीडिया हो मीडिया हो बहुत सारे न्यूज आए हैं और उन्होंने प्रोफेशन पीरियड में जिस तरह से बर्ताव किया है और उसके बाद जो सामने चीजें आई है उन्होंने क्रिमिनियर का झूठ सर्टिफिकेट बनाया क्योंकि उनके फादर ने पार्लियामेंट का चुनाव लड़ा तब असेंबली का या पार्लियामेंट का तो 40 करोड़ की प्रॉपर्टी उन्होंने बताई थी तो 8 करोड़ 8 लाख रुपए के क्रिमिनियर में वो आती नहीं वो छूटी सर्टिफिकेट थी उन्होंने ये भी कहा कि मेडिकल सर्टिफिकेट गलत तरीके से इस्तेमाल किया और उन्होंने बनावट सर्टिफिकेट लिया इसकी भी जांच होने की मांग हमने मीडिया से पढ़ी है जो जनता की मांग है वही मांग हम करते हैं सरकार विरोध विरोधक आवाज उठा आवाज दाबला जो है राज्य तानाशाही सुरू है सरकार कड़ी तानाशाही सुरू है अशा प्रकार की टीका विरोधी पक्ष नेता विजय वडेट्टीवार है, है। तो बरबर आय एस पूजा खेडकर प्रकरणामध्ये उच्चस्तरीय चौकशी व्हावी अशा प्रकारची मागणी देखील विजय वडे वडेट्टीवार यांनी केलेली आहे